वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और दबा दीजिए इस बेल के आइकन को ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब। मैं आपका दोस्त गौरव। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस Realme 3 Pro की। भाई क्या बताऊं, इसमें फीचर्स ओवरलोडेड है, इसलिए तो हैशटैग यूज किया हूं द फीचर्स ओवरलोडेड। क्या यूज किया यार, हाँ, द बीस्ट इन द सेगमेंट ना। तो आज हम इसकी फुल अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और यहाँ पे साइड में आप देख सकते हैं Realme 3 Pro लिखा है और इधर भी लिखा है Realme 3 Pro, इधर नीचे Realme लिखा है, इधर भी Realme 3 Pro। और बैक साइड हम आपको दिखला दे। बैक साइड में कुछ ऐसा है, मैंने पहले ही इस फोन को खोल लिया है, सच्ची बता रहा हूँ, मतलब देखने के लिए उतावला सा हो गया था यार मैं। तो यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है। तो अब हम इसे खोलने वाले हैं। तो अब बात करें इसके मेन प्रोसेसर की, तो इसमें आपको मिल जाता है Qualcomm Snapdragon 712 प्रोसेसर, मतलब 712 चिपसेट। और यहाँ पे हमारे पास ये हाइपर ब्लैक कलर में है, जो कि एज अ सेम Realme 3 की तरह दिखते हैं। और ये एक 5 वोल्ट्स 2 एम्पियर का चार्जर, मतलब फास्ट चार्जर है, चिपकाते नहीं है। और इसमें हमको मिल जाती है USB Type-C की केबल, मतलब Type-C दे दिया, बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना सुंदर सा दिख रहा है ये फोन। और हम आपको इधर दिखला देते हैं, टूटी फूटी सी जमीन में बाहर शूटिंग हो रही है भाई, आप देख सकते हैं कितना मस्त दिख रहा है। और ये बात करें कि इसमें ग्लास बैक मिलता है कि नहीं, तो जी हाँ, हमको इसमें मिल जाता है ग्लास बैक। अब हमने ये फोन को ऑन कर लिया, फटाफट से हम सेटअप कर लेते हैं। ये सेटअप हो रहा है। इसमें हमको एक वाटर ड्रॉपलेट नॉच मिल जाती है, जो कि ठीक है भाई, अब पंच होल देने का समय आ गया Realme, अब दे देना चाहिए तुम्हें। और ColorOS 6 मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स विद Android 9 Pie। और बात करें इसमें गेमिंग कैसी रहने वाली है, तो गेमिंग तो यार एकदम जोरदार, मतलब कि यार 712 चिपसेट है, 675 से बेहतर रहने वाला है। और PUBG तो मतलब ऐसा मजे में खेलो यार। और प्राइसिंग की बात करें तो भाई प्राइसिंग आने वाला है ये 15 के नीचे, गारंटी के साथ बोल रहा हूँ। प्राइसिंग पता है भाई, लेकिन बता नहीं सकता ना यार। 15 के नीचे आने वाला है यार, 101%, 15 के नीचे। भाई शूटिंग कब हो रहा है भाई ये वीडियो यार, मेरे को खुद ही सही में यार। ये आप देख सकते हैं USB Type-C, भाई आउट ऑफ फोकस मत हुए कर यार, सही में। और बात करें इसमें 6.4 इंचेस का FHD प्लस सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, बट इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही।